साथ में है आदिल जमीर जी, कमेंटेटर हैं बहराइच के। बढ़िया। कोई ऐसा नहीं होगा जो इनकी आवाज़ से परिचित ना हो। आइए सर से बात करते हैं, क्या कहना चाहेंगे सर इस तरह के आयोजन को लेकर? बहराइच में जैसे कि बॉयज़ बॉयज़ के मैचेस हो रहे थे और हमारे सर डीसी सेक्रेटरी इरशाद महमूद खान महिला के चेयरमैन हैं, तो उन्होंने सोचा कि हमारे कार्यकाल में एक महिला टूर्नामेंट भी हो जाए। अभी हाल ही में इसी सत्र में हमारे बहराइच की 2 लड़कियां यूपी अंडर 15 में खेलने गई, पार्टिसिपेट किया। बहराइच के लिए बहुत गौरव की बात है। उसी को ध्यान में रख कर के टूर्नामेंट कराया जा रहा है कि आगे भी लड़कियों को मौका मिले। और सर क्या कहना चाहेंगे जैसे इस तरह का आयोजन हो रहा है, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? आने वाली जो और भी जनरेशन है, जो बच्चे अपना इसी में करियर बनाना चाह रहे हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? उनके लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। हमारे सेक्रेटरी साहब ने जो प्लेटफॉर्म दिया है कि बहराइच की बालिकाओं को अच्छा विकेट मिले, अच्छा ग्राउंड मिले, जिससे वो आगे अपना करियर बना सकें और आगे अपने प्रदेश के लिए पार्टिसिपेट कर सकें। बात करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका।